मम्मी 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 Yang bilang ya. Lakme CC Cream. ये है स्किन केयर विद फाउंडेशन जो दे इवन फिनिश इंस्टेंटली। हर शो करे स्टील इवन फिनिश स्किन के साथ। Lakme CC Cream। कपड़ों के लिए सिर्फ डिटर्जेंट ऐड करिए वैनिश। क्योंकि वैनिश से मिले 3 गुना ज्यादा बेनिफिट्स। इसके मिलियंस ऑफ ऑक्सीजन बबल्स की पार करें डार्क, हायर, कलर्स, ब्राइटर, लुकिंग लाइट, डॉक्टर 3 गुना ज्यादा बेनिफिट्स विद वैनिश। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ये बॉयफ्रेंड बड़ा नहीं है। मैडम डिस्काउंट भी तो इसी साइज पे बड़ा है। अरे अपना बाबू भी तो बड़ा हो ही रहा है। आज नहीं तो कल पिटाई जाएगी। ये कौन सी लोकल चाय है? काफी सस्ती है। आप कम प्राइस के लिए थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज तो करना पड़ता है। नहीं करना है कॉम्प्रोमाइज। आप टाटा
एसिडिटी प्रीमियम दो, बाकी सब चीजों में तो कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, लेकिन चाय में नो चांस। चाय तो बहुत बढ़िया बनी है। बिना कॉम्प्रोमाइज के जो बनी है बढ़िया। मम्मी